Hi everyone, welcome back to my channel. Myself Shriya Dogra and I welcome you on Click for Shri. So guys, in this video we'll be exploring our girls hostel, that is Kalpana Hostel, and that's right there. That's how our Kalpana Hostel looks like, and here we also have the parking area. And ये तो building है, तो इस पर भी नहीं आएंगे. We'll directly go inside. So guys, we are gonna go inside our Kalpana Girls Hostel, and here we also have security check. And with security check, we also have a mini parlor for girls. And security check. आंटी से भी मिलवा सकते हैं. आंटी आप कुछ बोलना हेलो हाई करना चाहोगे? हेलो. ये हमारी बहुत ही स्वीट सी आंटी, आपका नाम क्या है? मीना आंटी. एंड यहाँ पे हमारे जितने भी रजिस्टर्स पड़े हैं, यहाँ पे सभी एंट्रीज एंड ऑल करके जाते हैं, जितने भी आउटिंग पे जाते हैं. ओके, लेट्स गो इनसाइड. थैंक यू आंटी. सो गाइस, लेट्स गो इनसाइड एंड हियर इज द बिग गेट ऑफ आवर कल्पना हॉस्टल. एंड यहाँ से हमारी मिनिमम एंट्री स्टार्ट होती है. Here we also have the CU Chandigarh University का hostel, and वो भी आपको minimal सा दिखा रही हूँ. So guys, as I told you, CU का hostel है, and ये directly हमारे CGC का वहाँ से आता है, and CU का यहाँ पे आता है, and यहाँ पे बहुत सारे floors हैं ऊपर. You guys can see that already, and ये उनका minimal सा area है, walking all का, और यहाँ पे mini सा garden भी है. So now we'll not go here, we'll directly go into our campus. Here we have a wooden gate. Let's come inside. एंड ये हमारा मिनिमल सा रिसेप्शन एरिया है, जहाँ पे पेरेंट्स एंड ऑल आते हैं. राइट, सो नाउ कमिंग ऑन टू दिस पार्ट. दिस इज अ वेरी गुड मिरर. ये हमारा मेस का दरवाजा है, द मेन एंट्रेंस. एंड यहाँ पे रजिस्टर्स पड़े हैं, जहाँ पे हम जितनी बार बाहर जाएँ, हम जितनी बार बाहर जाएँ उतनी बार हम लोग को यहाँ पे साइन करके जाना होता है. मैम के पासबुक से हमारे पास इन पासबुक से भी हमें साइन करवा के जाना होता है. एंड यू हैव टू कॉल दिस ऑफिस. We not go inside, but मैंने मैं दिखा दूँ. So guys, after I showed you the warden's office, and now we're gonna go down here. And here we also have hello. Meet her. A few moments later. So guys, as I showed you warden's office, now we're gonna come here. And here we have a dispensary. Yes, क्योंकि hostel में बच्चे बीमार होते रहते हैं. बहुत सारे बच्चे होते रहते हैं. I'm really sorry for the bad lighting, but yeah, this is the dispensary of CGC Dhamra, and यहाँ पे staff chill करते हैं. Next part of our hostel, directly come. Here we have a beautiful, beautiful, beautiful area. I guess ये best area हमारे पूरे hostel का. प्लांट्स हियर, दे आर सो ब्यूटिफुल. एंड यहाँ से हमारा पूरा हॉस्टल अच्छे से दिखता है. एक बार दिखा दो. यस, एंड नाउ कमिंग बैक टू दैट साइड. ओ माय गॉड, धूप. यहाँ पे वी हैव अ मिनी मिनी गार्डन भी है, राइट? या पता नहीं. Girls like to swing. What? Girls like to swing. Girls like to swing. मैं टोन पूरा गाना नहीं आना चाहूंगी, बट क्या. अरे यहाँ से डायरेक्टली गो दिस साइड. कम. श्रेय भी कर. हाँ? कर, ट्राई कर. नो. अ बैडमिंटन कोर्ट हियर. एंड ऐसे ही हमारे पूरा एरिया है. एंड यहाँ पे भी पूरा ऑफिस थोड़ा बटका दो. यहाँ पे भी पूरे फ्लोर यहाँ से क्लियरली विजिबल है. And now we are going back. And also we'll show you हमारा floor. अभी ये first वाला, ये first वाली जो line है, that is our floor. And पहले we used to live on the सबसे top वाला, third वाला. And now we'll directly go into our side of the room. And मैं आपको ऊपर भी दिखाती हूँ और क्या क्या चीज़ें हमारे hostel में.
into the first floor. Zoom in. And यहाँ से we'll go and I'll show you ऊपर वाले floor पे first floor पे क्या क्या है. Mainly tuck shop, gymnasium hall, maximum सब चीजें यहीं पे. We'll go to this side. And coming to this side, we have a very good gym and gym की timing भी है. But I go शाम को gym में. I'll attach the clips right here. तो आप देख सकते हो कैसे हमारा जिम. And here we have study room. We directly of course go into the study room. Full enough. Come. So I not be speaking anything under jaake kyunki ho sakta hai padh raha, but I guess abhi to MSc start mein hai to shayad nahi padh raha. So let's go. Come inside. यहाँ पे वी हैव टेबल्स, पीजी ड्राइंग टेबल्स, इंडिविजुअल्स बताओगा ब्रॉड. दिस इज सो स्क्योरी मैम. एंड यहाँ पे वी हैव सम टेबल्स स्टडीज इन ऑल के लिए. एंड जस्ट लुक, बच्चे कितने पढ़ते हैं यार. लुक एट दिस. सो गाइस लेट्स गो टू अनदर साइड ऑफ द स्टडी रूम. एंड यहाँ पे वॉशरूम भी है. स्टडी रूम में कोई भी नहीं है. नोबडी स्टडिंग. लेट्स कम टू द मेन एंट्रेंस ऑफ द स्टडी रूम जहाँ पे मेनली बहुत सारे बच्चे होते हैं. एंड लुक हियर वी हैव सो मेनी स्टडी टेबल्स. एंड यहाँ पे भी कम है. विल रीड फ्यू थिंग्स यहाँ पे. दिस यू कैन डू. दिस आई कैन डू एंड आई विल डू इट. Self motivation is the best motivation and then you can do it. Okay, coming to this side. यहाँ पे भी ऐसे बहुत सारी चीज़ें, मतलब बच्चे क्या करते हैं, इवन हम लोग भी कुछ ना कुछ जब बोर हो जाते हैं तो हम लोग लिखते रहते हैं. सी यहाँ पे भी सी ड्रॉइंग्स. यहाँ पर ना कुछ अजीब अजीब लिखा है, बट ऑफकोर्स आई नॉट रीड एवरी थिंग. दैट्स ऑल अबाउट आवर स्टडी रूम. एंड नाउ वी गो बाहर. 10 seconds later. Let's go and see. टक शॉप नाउ. टक शॉप का मेन रोल तब आता है काम में जब हम लोग को डिनर अच्छा नहीं लगता है. वी आर लाइक हाँ मैं अब डिनर अच्छा नहीं लगा, कुछ चटर पटर खाना है. सो हियर इज द टक शॉप. Now we're going upstairs into my previous room and I'm gonna show you मेरा पहले वाला room कैसे दिखता था. Sorry, I have tripod in my hand, तो मैं कुछ नहीं कर सकती. Corridor सारे ऐसे ही दिखते हैं, nothing new. हमारे floor पे हर जगह mirrors हैं ऐसे. Let's go. And this is attendance area. And यहाँ पे मैम बैठते हैं. एंड यहाँ पे सब बच्चे खड़े होते हैं. यहाँ पे अटेंडेंस ली जाती है. लेट्स गो आउटसाइड. एंड ये हमारी है मिनी छत. हाँ सी बैठ. यहाँ से हमारा सी जी सी क्लियर क्लियर दिखता है. यहाँ टीचर्स आर लिविंग. Heading to my room. Feel so nostalgic. Like हमें हुए अभी दो चार दिन ही हुए हैं शिफ्ट हुए नीचे, बट स्टिल यार इस फ्लोर पर अब हम लोग नहीं आते हैं. एंड ओ माई गॉड ये पूरा खाली हो चुका है अभी. जस्ट बिकॉज फ्रेशर्स जो हैं हमारे, जो फ्रेशर्स आने वाले हैं, दे विल बी लिविंग ऑन द फोर्थ फ्लोर. एंड बाकी जितने भी बच्चे ऑलरेडी यहाँ पर थे उन लोग को नीचे शिफ्ट कर दिया गया है. नाउ लेट्स गो. आई मीट यू डायरेक्ट इन द रूम. बाय. Oh my god, see we have Shreya, Shriya, Vishali and Tanya written over here and 446. Ek disclaimer pehle de rahi hu, bahut ganda room hone wala, please ignore. Oh my god, hum bas shift karke nikal gaye. Hum shift karke sara saman fence se ja chuke hain yahan se. Wait, let me on the lights. Oh my god, age line there. Okay.
एंड ये बाकी बच्चे यहाँ पे बहुत कुछ लिख के गए हैं. हाँ, यहाँ पे हम वैशाली का लास्ट बर्थडे सेलिब्रेट करके गए थे. सो यस एंड सी, ये कोई लिख के गया सी जी सी ही मिला विद दैट. ये तो अच्छा है गाइस, ये देखो इट्स रिटन एक ना बहुत चीज बताती हूँ श्रेया शूट कर. अजीब चीज, बहुत अच्छी चीज़ किसी और की अच्छी मुझे मिली, बहुत अजीब थी. मेरे बेड पर ना कोई लव स्टोरी लिख के गया था यहाँ पे. वेट, आई इंसर्ट अ पिक्चर दिस साइड. हाँ, यहाँ पे ये भी सब लिखा था. ये स्टोरी ना कोई 2018 की लिख के गया है. एंड जब मैं फर्स्ट डे आया था, हम लोग इतना हंसी इतना देखी थी यार. ओके, इतना क्या होगा कि तुम लोगों ने बेड पे, बेड के पीछे वाले वही छोड़े हैं, क्या बोलते हैं इसको, इसको भी नहीं पता. ओके कूल, नाउ कम लेट्स गो आउटसाइड. हमारी बालकनी दिखाते हैं, तो हमारे को नीचे वाले फ्लोर पे नहीं मिली है, तो हम बहुत ज़्यादा दुखी हैं. अब कूलर, क्योंकि यहाँ का व्यू बहुत प्यारा था. बालकनी भी अब बहुत, एंड ये सिर्फ इस साइड वाले रूम्स में, यहाँ पे भी नीचे वाले में, बट हमें इस बार दूसरी साइड का खुला है. एंड यहाँ से हमारा ब्लॉग भी दिखता है, वेट विल शो यू. सो गाइस, हम लोग आए हैं यहाँ पे अपना रूम के बारे में थोड़ी कथा बताने, या फिर थोड़ा मिनिमल सी चीज़ें बताने कि हम लोग रूम में कितना एंजॉय करते हैं और हमने क्या क्या इस रूम में किया. ये ना पूरा एक मिक्सचर था इमोशंस का. यहाँ पे लड़ाइयाँ हुई हैं, यहाँ पे बाकी रूम्स की भी आके लड़ाइयाँ हुई हैं. ये ना एक हॉटस्पॉट होता है ना, जैसे हॉटस्पॉट ऑफ सम प्लेस, ये हमारे फ्लोर का 46 था. प्लस हम लोगों ने इस रूम में बर्थडे सेलिब्रेट किया, विशाली के किए, और वी हैव डेकोर हियर, जो हमने विशाली के बर्थडे दिखा दिया. ये देखो 446 में बहुत ही आतंक मचाने वाली दो लड़कियां थी, श्रेया श्रिया. आई मिस दिस रूम. Now we'll head to the terrace of CGC. Don't tell me ki ye band hai. God, such a beautiful life. See, taale laga hua hai yahan pe. So guys, that's all for my today's video. I hope you liked it, and if you like, just don't forget to like, share, comment and subscribe to our channel. And I'll be directly as you in my next video. Till the time, stay safe and stay tuned. Bye.